एक बड़ी खबर कोडीन कफ सिरप से जुड़ी, जहां ईडी का एक्शन तेज हो चुका है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। सिंडिकेट से जुड़े आरोपियों के 25 ठिकानों पर ईडी ने रेड डाली है। लखनऊ में बर्खास्त सिपाही आलोक सिंह के घर पर छापेमारी हुई है। वाराणसी, जौनपुर, सहारनपुर में भी ईडी की रेड हुई है। रांची और अहमदाबाद में भी ईडी की छापेमारी हुई है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। ईडी का एक्शन तेज हो चुका है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। सिंडिकेट से जुड़े आरोपियों के 25 ठिकानों पर ईडी ने रेड डाली है। लखनऊ में बर्खास्त सिपाही आलोक सिंह के घर पर छापेमारी हुई है। वाराणसी, जौनपुर, सहारनपुर में भी ईडी की रेड हुई है। रांची और अहमदाबाद में भी ईडी की छापेमारी हुई है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं।